So hi everyone and welcome back once again to the series of government schemes. In today's session guys, we will discuss the scheme MNREGA. MNREGA scheme ke baare mein aapne zarur suna hoga, uske baare mein baat karenge. And from today we will discuss the schemes from the Ministry of Rural Development. Ministry of Rural Development ki jitni bhi important schemes hain that we will discuss in another 7 to 8 sessions. And आज का जो सेशन है, we will cover MNREGA. So let's start with the session, guys. But before we begin, if you are coming here for the first time, do subscribe to our channel and press this bell icon. You can also join this Telegram group. इसका link you will find in the description, and here you can ask any doubt, and you will have all the information regarding the sessions here. So let's talk about the scheme MNREGA. Now, first of all, what is difference between MNREGA and MGNREGS? तो लास्ट में ए और एस है, उसका क्या डिफरेंस क्या होता है? कहीं पे मनरेगा लिखा होता है, कहीं पे MGNREGS लिखा होता है, तो उसका क्या डिफरेंस होता है? तो मैं बता देता हूँ. सो देयर वाज अ एक्ट, नरेगा एक्ट पास हुआ था. नरेगा 2005 में पास हुआ था, ठीक है. इट वॉज इनएक्टेड इन द ईयर 2005 एंड अंडर दिस विच अर्लियर केम टू बी नोन एज मनरेगा. पहले क्या था? नरेगा. And then it came to be known as MNREGA. Okay, so this was an act. MNREGA is an act. Okay, Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act. And under that particular act, this scheme is implemented. उस act के अंदर, उस act के provisions के accordance में इस scheme को बनाया गया है. Alright. So ये S और A का जो difference क्या है? S stands for scheme and A stands for act. And under that particular act, this scheme was formed. Alright, so I hope the difference is clear. तो मनरेगा बोल दो और यहाँ पे ए की जगह स्कीम लगा दो, कोई डिफरेंस नहीं है, एक ही बात है. मतलब इंटरचेंजेबली यूज किया जा सकता है. दैट इज बेसिकली एन एक्ट एंड दिस इज अ स्कीम अंडर दैट एक्ट. ओके, सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट द ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्कीम फर्स्ट, एंड दीज आर द थिंग्स गाइज दैट यू कैन डू एफर्टलेसली. सबसे पहले ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं. तो इसका ऑब्जेक्टिव तो यार आई डोंट थिंक मुझे बताने की जरूरत पड़नी चाहिए. अगर बताने की जरूरत पड़ रही है तो आपकी प्रिपरेशन में अभी भी कमी बाकी है, आपको बूस्टअप करने की जरूरत है. तो इसका ऑब्जेक्टिव नाम से क्लियर है, नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट. बस इन दो शब्द से ही बात खत्म हो जाती है. रूरल एम्प्लॉयमेंट, रूरल मतलब फॉर रूरल एरियाज. ऑफ कोर्स दिस स्कीम टॉक्स अबाउट ओनली फॉर द रूरल एरियाज, ठीक है. एंड देन एम्प्लॉयमेंट विच मीन्स द गवर्नमेंट इज प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट टू द पीपल इन रूरल एरियाज. ऑलराइट, now what kind of employment is this? Remember, this employment is manual unskilled work. Okay, this is manual and unskilled work, and this employment is provided to the adult member of any rural household. Okay, and that adult member should be willing to do work. All right, do teen cheeze hain isme. First of all, the work is manual and unskilled. Number two, adult members. Of course, the government will only provide to the adult members only, and here adult means more than 18 years of age. All right, of any rural household, and that adult should be willing to do work. मतलब ऐसा नहीं है कि अगर वो काम नहीं करना चाहता तो उसको जबरदस्ती उठा के सरकार काम कराएगी कि चल बेटा काम कर गड्ढा खोद, ऐसा नहीं होता. That adult should be willing to do work. Okay. So basically the government is providing employment, ठीक है. And how much employment, how many days of employment? Minimum 100 days, ठीक है. Minimum 100 days of employment in a financial year at a statutory wage rate. Now statutory wage rate, इसका क्या मतलब हुआ? Wage rate जो है वो हर साल government decide करती है, उसकी बात हम आगे करेंगे. Statutory wage rate की बात आगे करते हैं, चलो एक साथ इतनी चीजें mix हो जाएंगी वरना. So rural means rural areas, ठीक है. And employment means government is providing employment. So the government under this particular scheme is providing employment to the adult in the rural households who are willing to do unskilled manual work, and the minimum number of days jitne ke liye work provide kara jayega, that is how much? 100 days in a financial year. Okay, so this is guys the objective of this particular scheme. And moving ahead to the ministry, of course it is being implemented by the Ministry of Rural Development headed by Mr. Giriraj Singh. Who is the minister? Minister of Rural Development and Panchayati Raj is Mr. Giriraj Singh, and his Lok Sabha constituency is Begusarai, which is in Bihar. And moving ahead to the coverage kya hai? Dekho, humne padha rural, Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. National Rural matlab it covers entire country,
एंड एंटायर कंट्री में कौन से एरियाज, ओनली द रूरल एरियाज, विच मीन्स दोज डिस्ट्रिक्ट और दोज स्टेट्स विच हैव 100% अर्बन पॉपुलेशन, दोज डिस्ट्रिक्ट आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम दिस स्कीम. ऑफकोर्स ऐसा कोई स्टेट हमारे देश में नहीं है जहाँ पे 100% अर्बन पॉपुलेशन हो. इनफैक्ट दिल्ली में भी रूरल पॉपुलेशन है, तो अगर दिल्ली में भी है तो आप समझ सकते हो कि हर जगह पे है. सो दिस स्कीम, इस स्कीम का जो कवरेज है दैट इज फॉर द पैन इंडिया एक्सेप्ट दोज डिस्ट्रिक्ट विच हैव 100% अर्बन पॉपुलेशन. ओके, ऐसे डिस्ट्रिक्ट जहां पे 100% अर्बन पॉपुलेशन है वहां पे ये स्कीम काम नहीं करती, क्योंकि ऑब्वियसली दिस स्कीम इज फॉर द रूरल हाउसहोल्ड्स ओनली, फॉर प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट टू द रूरल हाउसहोल्ड्स. राइट, अब आगे बढ़ जाओ थिंग्स टू द रिमेंबर पे. सबसे पहले याद रखना है लॉन्च ईयर, इट वॉज लॉन्च इन द ईयर 2005. द एक्ट द मनरेगा वॉज इनएक्टेड इन द ईयर 2005. इनफैक्ट दैट टाइम इट वॉज नरेगा ओनली. नरेगा वॉज इनएक्टेड इन द ईयर 2005. सो यू विल से दैट द स्कीम ऑल्सो वॉज लॉन्च इन द ईयर 2005. और किसी की बातों में मत आना, कोई तुम्हें कहता है 6, कोई कहता है 7, कोई कहता है 8, मत सुनना. लॉन्चर सीधा लिख के आओ 2005, गलत नहीं होगा, कन्फर्म है. ओके, सो नरेगा वॉज इनएक्टेड इन द ईयर 2005 एंड अंडर दिस एक्ट द स्कीम वॉज फॉर्म्ड. ऑलराइट, सो लॉन्चर क्लियर हो गया 2005. अब आ जाओ फीचर्स ऑफ द एक्ट पे. इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, एंड वी हैव टू रिमेंबर ऑल दीज फीचर्स गाइस. आई कांट डू एनीथिंग, आपको ये करना ही पड़ेगा. एंड बहुत सारे हैं मतलब, बट इतने भी ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, सो याद हो जाएंगे आराम से. और आई ट्राइड कि वो सिंपल वर्ड्स में यहाँ पे लिखे हुए हो, तो अपने नोट्स में आप सिंपल वर्ड्स में ही कॉपी कर लेना यहाँ से. सो लेट्स टॉक अबाउट द फीचर्स. नंबर वन, एडल्ट मेंबर्स ऑफ ए रूरल हाउसहोल्ड मे अप्लाई फॉर रजिस्ट्रेशन फॉर द एम्प्लॉयमेंट अंडर दिस स्कीम इन रिटर्न और ओरली टू द लोकल ग्राम पंचायत. विच मीन्स अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि रजिस्ट्रेशन कहाँ पे होती है अंडर दिस स्कीम, सो द आंसर वुड बी व्हाट, लोकल ग्राम पंचायत. ऑलराइट, वेयर अ पर्सन कैन रजिस्टर फॉर हैविंग एम्प्लॉयमेंट अंडर मनरेगा, देन द आंसर वुड बी व्हाट, लोकल ग्राम पंचायत. ऑलराइट, द ग्राम पंचायत आफ्टर ड्यू वेरिफिकेशन विल इश्यू अ जॉब कार्ड विद इन 15 डेज ऑफ एप्लीकेशन. अब जो ग्राम पंचायत जहां पे रजिस्ट्रेशन हुई, दैट ग्राम पंचायत हैज टू इश्यू द जॉब कार्ड विद इन 15 डेज ऑफ एप्लीकेशन. 15 दिन के अंदर अंदर उनको एप्लीकेशन देना पड़ेगा. एंड इफ नॉट देन द बेनिफिशियरी विल गेट द अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस. ठीक है, अगर उसको 15 दिन के अंदर जॉब कार्ड नहीं मिलता है तो उसको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया जाएगा. राइट, सो एम्प्लॉयमेंट विल बी गिवन विद इन 15 डेज ऑफ एप्लीकेशन फॉर वर्क. इफ इट इज नॉट, देन डेली अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस विल बी प्रोवाइडेड टू द बेनिफिशियरी. ओके, मूविंग अहेड टू अनदर फीचर. वर्क शुड ऑर्डिनरली बी प्रोवाइडेड विद इन 5 किलोमीटर रेडियस ऑफ द जहां पे भी वो रह रहा है, उसके 5 किलोमीटर रेडियस के अंदर उसको वर्क मिलना चाहिए बेनिफिशियरी को. अगर नहीं मिलेगा देन 10% ऑफ द वेज रेट इज प्रोवाइडेड फॉर यू नो ट्रैवलिंग अलाउंस. ठीक है, जो आने जाने का उसका खर्चा होगा तो वेज रेट का 10% एक्स्ट्रा उसको दिया जाएगा, वट एवर बी द वेज रेट. ओके, देन वेजेस आर टू बी पेड अकॉर्डिंग टू द मिनिमम वेजेस एक्ट ऑफ 1948 फॉर एग्रीकल्चरल लेबर्स इन द स्टेट. जो भी मिनिमम वेजेस एक्ट के हिसाब से उस स्टेट के एग्रीकल्चरल लेबर्स के लिए जो भी मिनिमम वेजेस होंगे उसके अकॉर्डिंग वो दिया जाएगा. एटलीस्ट 1/3 बेनिफिशियरी शैल बी वुमेन, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. कम से कम 1/3 महिलाएं, यानी कि 33% बेनिफिशियरीज क्या होंगी, महिलाएं होंगी. देन वर्क साइट फैसिलिटीज सच एज स्क्रैच ड्रिंकिंग वाटर शेड हैव टू बी प्रोवाइडेड. ऑफकोर्स अगर नहीं प्रोवाइड कराओगे तो बेटर नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन आ जाएगा अपना झंडा लेके और फिर गवर्नमेंट की बैंड बजा देगा. सो वर्क साइट फैसिलिटीज जैसे क्रेच हो गया, ड्रिंकिंग वाटर हो गया, टॉयलेट फैसिलिटीज हो गई, शेड फैसिलिटीज हो गई, तो ये सारी चीजें जो कि ह्यूमन के लिए नेसेसरी है वो चीजें प्रोवाइड कराई जाएंगी एट दी वर्क साइट्स. देन एटलीस्ट 50% ऑफ वर्क विल बी अलॉटेड टू ग्राम पंचायत फॉर एग्जीक्यूशन. नॉट इम्पॉर्टेंट, ठीक है, इसको आप अगर इग्नोर करना चाहते हो तो कर सकते हो इस वाले पॉइंट को, जिसमें यह है कि ग्राम पंचायत को कम से कम 50% ऑफ द वर्क अलॉट किया जाएगा. Then, the central government bears the 100% wage cost of unskilled manual labor. Central government पूरा का पूरा unskilled manual labor का जो भी 100% wage cost होगा, that government, central government will bear. And 75% of the material cost including the wages of semi-skilled and skilled workers. Okay? In case of material cost, the central government will bear 75% and the rest will be provided by the state government.
देन सोशल ऑडिट हैज टू बी डन बाय द ग्राम सभा. आई होप यू ऑल नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सोशल ऑडिट. सोशल ऑडिट का मतलब होता है ऑडिट डन बाय द एजेंसी डिसाइडेड बाय द गवर्नमेंट, और यू कैन डायरेक्टली से द गवर्नमेंट. ऑडिट बाय गवर्नमेंट एंड द पीपल हु आर अफेक्टेड बाय दैट पर्टिकुलर स्कीम. अभी हमने पीआईबी में भी डिस्कस किया था ये. एंड द एक्ट मैंडेट्स एक्सपेंडिचर ऑफ 60% फॉर क्रिएशन ऑफ एसेट्स डायरेक्टली रिलेटेड टू द एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर. यानी कि जो भी इसमें एसेट क्रिएट होंगे, ठीक है, अब इसमें क्या है, अनस्किल्ड मैनुअल वर्क मिलता है, और उस अनस्किल्ड मैनुअल वर्क से वट एवर द एसेट्स दे आर क्रिएटिंग आउट ऑफ ऑल द एसेट्स 60% शुड बी रिलेटेड टू एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर. ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं. वेज रेट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आ भी चुका है और बहुत पहले आया था, सो इन फ्यूचर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो दैट हाउ द वेज रेट्स आर डिसाइडेड. सो रिमेंबर वेज रेट्स आर नोटिफाइड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट बिफोर स्टार्टिंग ऑफ एवरी फाइनेंशियल ईयर. जैसे कि इस साल का जो फाइनेंशियल ईयर शुरू हुआ था तो 15 मार्च के आसपास इन्होंने वेज रेट की नोटिफिकेशन निकाली थी. एंड वेज रेट की जो नोटिफिकेशन होती है दैट इज बेस्ड ऑन द सीपीआई एएल व्हिच रिफ्लेक्ट्स द इन्फ्लेशन इन रूरल एरियाज. कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स एग्रीकल्चरल लेबर्स, उसके बेसिस पे वेज रेट डिसाइड होते हैं. दैट इज वाई एवरी स्टेट हैज द डिफरेंस डिफरेंट वेज रेट. हर स्टेट का जो वेज रेट होता है वो अलग अलग होता है एंड दैट डिपेंड्स ऑन द सीपीआई एएल ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टेट. ऑलराइट, एंड सीपीआई एएल क्या होता है, बेसिकली इट रिफ्लेक्ट्स द इन्फ्लेशन इन रूरल एरियाज. ऑलराइट, नाउ अकॉर्डिंग टू द दिस ईयर्स स्टैट्यूटरी वेज रेट, नाउ वो एक टर्म आया था स्टैट्यूटरी वेज रेट, उसका मतलब मैं बता देता हूँ. स्टैट्यूटरी वेज रेट का मतलब ये है दैट गवर्नमेंट विल नोटिफाई दीज वेज रेट्स इन द गैजेट ऑफ इंडिया. ये जो वेज रेट्स हैं ये गैजेट ऑफ इंडिया के थ्रू पब्लिश किए जाते हैं, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज स्टैट्यूटरी वेज रेट. ओके, बस और कोई ज्यादा बड़ा मतलब नहीं है इसका. हाईएस्ट वेज इन दिस फाइनेंशियल ईयर इज इन सिक्किम, दैट इज ₹315, व्हाइल द लोएस्ट इज इन छत्तीसगढ़ एंड मध्य प्रदेश, दैट इज हाउ मच ₹193. सबसे कम कहाँ पे, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में 193 है, और सबसे ज्यादा कहाँ पे, सिक्किम में. एंड दीज वेज रेट्स डिपेंड्स ऑन द सीपीआई एएल ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टेट. किसी स्टेट्स में अगर कमोडिटीज की प्राइस ज्यादा है, कॉस्ट ऑफ लिविंग ज्यादा है, तो वहां पे वेज ज्यादा होगा, और कहीं पे कम है तो अकॉर्डिंगली वहां पे उसके हिसाब से वेज रेट दिया जाता है. एंड इन ड्रॉट हिट एरियाज 150 डेज ऑफ एम्प्लॉयमेंट इज प्रोवाइडेड, विच मीन्स एडिशनल 50 डेज ऑफ एम्प्लॉयमेंट इज प्रोवाइडेड इन द ड्रॉट हिट एरिया. एंड दिस प्रोविजन वॉज एडेड इन द ईयर 2015. तो 2015 के बाद से इफ देर इज एनी एरिया विच इज नोटिफाइड ड्राउट अफेक्टेड एरिया, देन देयर 50 days additional work is being provided to the Manrega workers. Okay. Moving ahead to the recent news. अब ये recently एक mobile software launch हुआ था, if you remember, app basically. So this was National Mobile Monitoring Software App, NMMS app. And इस app में क्या था, इसमें जहाँ पे मनरेगा साइट का जो भी काम हो रहा है वहां पे रियल टाइम अटेंडेंस थी एंड जियो टैग्ड फोटोग्राफ्स ऑब्टेन होते थे. ओके, which permits taking real-time attendance of workers at the Manrega sites along with the geotagged photographs of the assets that have been created. Budgetary allocation for this year is 73,000 crores. पिछले साल तो बहुत ज़्यादा हुआ था, 61,500 crores was in the budget and then 40,000 crore in the Atmanirbhar Bharat package was also given. This year it is 73,000 crores, but some people are saying that this is not enough. And some people have also criticized the increase in the wage rates because in this financial year there was very less increase in the wage rate and the people were demanding ki bhai during this COVID-19 phase jo bhi chal raha hai isme jo wage rate hai wo zyada increase hona chahiye tha jo ki nahi hua. 2-3 rupaye bhi government ne ek state ke badhaye hain, so uske liye government ko criticize kiya gaya tha, but ab to lagu ho chuka hai, sab koi kuch nahi kar sakta. In the previous financial year, 11.19 crore persons were provided employment under this particular scheme. Previous financial year मतलब 2020-21 में कितने लोगों को employment मिली, इसमें 11.19 crores लोगों को इसमें employment दी गई. Okay, so these are some recent news about this scheme. And guys, that's it for the scheme. I hope this scheme is clear. एक बार जल्दी से दोबारा से देख लेते हैं. So what is the objective? To provide minimum 100 days of employment in the rural areas. And that employment is, the unskilled manual work. And it is provided to the adult of a rural household. And that adult should be willing to do that particular work. It is being implemented by Ministry of Rural Development and
रूरल डेवलपमेंट विच इज हेडेड बाय मिस्टर गिरिराज सिंह. इट वॉज लॉन्च इन द ईयर 2005 आफ्टर द इनैक्टमेंट ऑफ नरेगा विच इज नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट एंड इट इज कवर्ड अक्रॉस द कंट्री विद द एक्सेप्शंस ऑफ दोज डिस्ट्रिक्ट्स विच हैव 100% अर्बन पॉपुलेशन. ये कुछ फीचर्स हैं. एप्लीकेशन विल बी पुट एट द लोकल ग्राम पंचायत एंड द लोकल ग्राम पंचायत हैज टू इशू जॉब कार्ड विद इन 15 डेज ऑफ द एप्लीकेशन एंड इफ नॉट द यू नो अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस विल बी गिवन. एंड रिमेंबर वन थिंग हियर, दिस अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस इट विल बी बोर्न बाय द स्टेट गवर्नमेंट. इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट कोई पैसा नहीं देगी. अगर कोई डिले होता है और उसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस देना पड़ता है, इनफैक्ट अगर वेजेस को देने में भी कुछ डिले होती है, अगर वेजेस को देने में कोई डिले होता है, देन उसके लिए जो भी कॉम्पेंसेशन होगा दैट विल ऑल्सो बी बोर्न बाय द स्टेट गवर्नमेंट. ओके, उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ नहीं देगा. आगे बढ़ जाओ. वर्क जो है वो 5 किलोमीटर के रेडियस में देंगे. अगर नहीं देंगे तो 10% ऑफ द वेज रेट एक्स्ट्रा उनको देना पड़ेगा एज द ट्रैवलिंग अलाउंस. Wages are to be paid according to the Minimum Wages Act of 1948. At least 1/3 beneficiaries महिलाएं होनी चाहिए. Worksite facilities पे basic facilities आपको देनी पड़ेगी. At least 50% of the work will be allotted to the Gram Panchayats. Central government 100% wages का खर्चा उठाएगी. लेकिन अगर material cost है तो उसमें 75% होगा. Material cost के अलावा skilled और semi-skilled workers के wages के लिए भी central government 75% देगी. रेस्ट विल बी बोर्न बाय द स्टेट गवर्नमेंट. सोशल ऑडिट करनी पड़ेगी. एंड इस एक्ट में ये मैंडेट था कि 60% ऑफ द एसेट शुड बी रिलेटेड टू द एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर. वेज रेट्स आर नोटिफाइड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट ओनली बिफोर द बिगिनिंग ऑफ द सक्सीडिंग फाइनेंशियल ईयर. और 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च तक अगला फाइनेंशियल ईयर जो अगला साल का, तब तक ये मतलब बेसिकली एक पूरे फाइनेंशियल ईयर के लिए वेज रेट्स अनाउंस किए जाते हैं. And these wage rates are based on CPI AL, which reflects the inflation in rural areas. Highest wage rate इस साल के सिक्किम के हैं 315, lowest हैं छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के 193, and drought hit areas में 150 days का employment होता है, 50 दिन additional का. National mobile monitoring software app has been launched to monitor the real time attendance at the Manrega sites and also to have the geotagged photographs of the assets that have been created under the Manrega scheme. 73,000 crores have been allocated under this year's union budget and 11.19 crore persons were provided employment in the previous financial year under this particular scheme. So I hope guys this is clear. Now let's talk about the questions that can be asked in your exam from this scheme. What is the budgetary allocation for this scheme in union budget 2021-22? Bahut aasan question hai. I don't think ki koi problem honi chahiye. 73,000 crore, option C. Aage chalo. Within how much radius work should ordinarily be provided under MNREGA? Ordinarily कहाँ कितने तक होना चाहिए? 5 किलोमीटर तक होना चाहिए. एंड अगर उससे ज्यादा होगा तो 10% ऑफ दी वेज रेट के हिसाब से पैसा देना पड़ेगा. सो ऑप्शन ए 5 किलोमीटर इज द करेक्ट आंसर. नाउ यू हैव टू आइडेंटिफाई इनकरेक्ट स्टेटमेंट आउट ऑफ दीज 5 विद रिस्पेक्ट टू द स्कीम. सो द स्कीम हैज कवरेज अक्रॉस इंडिया विद द एक्सेप्शन ऑफ द डिस्ट्रिक्ट्स व्हिच हैव 100% अर्बन पॉपुलेशन. दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट. मिनिमम एवरेज वेज अंडर मनरेगा इज ₹202. देखो ऐसा नहीं है, ये पिछले साल तक था, इस बार ऐसा कुछ नहीं है. तो दिस स्टेटमेंट मस्ट बी इनकरेक्ट. इन ड्रॉट हिट एरियाज 150 days ऑफ एम्प्लॉयमेंट इज प्रोवाइडेड, यस. वेज रेट्स आर नोटिफाइड बाय द रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट्स, नो. ये तो दो स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गए यार, गड़बड़ होगी क्वेश्चन में. कोई बात नहीं, एक काम करते हैं, इस ऑप्शन को चेंज कर लेते हैं. वेज रेट्स आर नोटिफाइड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, क्योंकि हमें एक ही आंसर बताना है जो कि गलत होगा. ठीक है, अपॉलॉजी फॉर दिस गाइस. एंड एटलीस्ट 1/3 ऑफ द टोटल बेनिफिशियरी शुड बी वुमेन. दिस इज ऑल्सो करेक्ट. ऑप्शन बी गाइस इज द करेक्ट आंसर बिकॉज द मिनिमम एवरेज वेज 202 नहीं है इस बार का, पिछले साल का था, इस बार चेंज हो गया है. और मिनिमम एवरेज वेज याद करने की कोई जरूरत नहीं है, दैट इज नॉट इम्पॉर्टेंट फॉर द एग्जाम. सबका एवरेज निकालना पड़ेगा, सो दैट इज नॉट सिग्निफिकेंट ऑल्सो. सो गाइज दिस वॉज अबाउट द स्कीम. आई होप द स्कीम इज क्लियर. दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट स्कीम. ये वो स्कीम है जिसमें से कहीं ना कहीं कभी ना कभी क्वेश्चन उछल के आ ही जाता है. सो इस क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर, इस स्कीम को अच्छे से प्रिपेयर कर लेना. एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. मिलते हैं कल एक नई स्कीम के साथ. गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस.